छींकना छींकना तो एक आम सी प्रक्रिया है। क्या इसमें भी जान जाने का खतरा हो सकता है? चलिए समझते हैं। आपको यह सुनकर अजीब लगेगा कि अगर आप बहुत ताकत के साथ छींकते हैं तो उससे आपकी पसलियों में फ्रैक्चर भी हो सकता है। और अगर आपने इसको जानबूझकर रोकने की या दबाने की कोशिश की तो आपके सिर और गर्दन की ब्लड वेसल्स नष्ट भी हो सकती हैं और आप अपनी जान से तुरंत हाथ धो सकते हैं। सब्सक्राइब द चैनल and like and share the video and drop a comment below if you like this body fact.